नमस्कार दोस्तों, मैं एक्यूप्रेशर थेरेपिस्ट देवेंद्र कुमार। स्वागत है यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज का मेरा टॉपिक है ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी। यदि आपको लगातार सूखी खांसी रहती है और कई सारे ढेरों नुस्खे करने के बावजूद वह नहीं जाती है, तो मैं आज आपको सिंगल पॉइंट बताऊंगा जिसकी हेल्प से आप अपने आप को ठीक कर सकते हैं। तो साथियों, सबसे पहले हम लेंगे एक डॉक्टर टेप और यहाँ पे पीला मैग्नेट लगाना है। इस फर्स्ट जॉइंट से थोड़ा सा नीचे आपको लगाना है। पीला मैग्नेट ऊपर होना चाहिए और स्किन से टच होना चाहिए वाइट मैग्नेट। ये पॉइंट पड़ता है आपका LU10 यानी लंग्स में जब हीट बढ़ जाती है उसके कारण आपको ड्राई कफ होता है। तो इसी तरह से आपको दोनों तरफ लगाना है, तभी आपको अच्छा रिजल्ट आएगा। तो साथियों, आपको पहले दिन से आराम आना शुरू हो जाएगा और अगर ये कंटिन्यू करेंगे तो पूरी तरह से आप ठीक हो जाएंगे और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए ताकि उनको भी एक्यूप्रेशर के बारे में जानकारी हो सके। मेरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।